मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से आई एक दर्दनाक खबर। कोल्ड्रिफ नाम की खांसी की दवाई पीने के बाद 14 बच्चे महाराष्ट्र के अस्पतालों में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस खांसी की सिरप में डीथाइलीन ग्लाइकॉल नाम का जहरीला केमिकल मिला है, जिससे बच्चों के किडनी फेल हो रहे हैं। अब तक 6 बच्चों की मौत हो चुकी है। ये सिरप इस रेसन फार्मा नाम की कंपनी ने बनाई थी और इसे अब पूरे महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में बैन कर दिया गया है। डॉक्टर और निर्माता के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। सरकार ने जांच के आदेश दे दिए हैं और कहा है, दोषी कोई भी हो, बख्शा नहीं जाएगा। ये मामला फिर एक बार दवा सुरक्षा पर बड़ा सवाल खड़ा करता है।